हेलो दोस्तों। आज जिस आयुर्वेदिक औषधि जानकारी देने वाला हूँ उसका नाम है चंद्रामृत रस। चंद्रामृत रस बहुत ही इफेक्टिव और क्लासिकल मेडिसिन है। चंद्रामृत रस का फायदे जानने के लिए मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। नया या पुराना सर्दी काशी बहुत ही फायदेमंद है। एलर्जी जैसे हो ठीक करने के लिए चंद्रामृत रस बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। बुखार, सांस फूल जाना, एस्थमा, ब्रोंकाइटिस, साइनस बीमारी में इससे फायदा होता है। और दूसरा बीमारियों भी चंद्रामृत रस बहुत ही इफेक्टिव है। सेवन विधि: यह एक और या 2 गोली सुबह शाम खाने के बाद लेना चाहिए। प्लीज़ हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए एंड शेयर कीजिए। आप लोगों को हम ये भी बताना चाहते हैं, यह बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। डॉक्टर का सलाह का बिना ये औषधि नहीं लेना चाहिए। मैं बताना चाहता हूँ, डॉक्टर की सलाह से ही ये औषध लेना चाहिए। इस मेडिसिन हमारा बहुत ही इफेक्टिव एंड कार्यकरी होने के साथ साथ इसका कुछ हेवी मेटल का जैसे पारद होता है, गंधक और बहुत जड़ी बूटी से मिला होता है। इसलिए आप लोग खुद कभी भी मेडिसिन नहीं लेना चाहिए। हमारे साथ आप लोग चिकित्सा करने के लिए जोड़ सकते हैं व्हाट्सएप या फ़ोन के मार्फत, कंसल्ट ऑनलाइनेर मार्फते। आई हेल्प टू ऑलवेज ऑल मेडिसिन्स एंड ट्रीटमेंट करने के लिए आप लोग हमारे साथ जुड़ सकते हैं, कोई भी बीमारी को ठीक करने के लिए। नमस्कार, थैंक यू, धन्यवाद।